बिल्ली खाना बना रही होती है कि तभी बिल्ली का बच्चा माइक्रोवेव में घुस जाता है और बिल्ली माइक्रोवेव में खाना रखकर माइक्रोवेव ऑन कर देती है। बच्चा माइक्रोवेव में जलता है और चिल्लाता है। बिल्ली दौड़कर उसे बाहर निकालती है और ट्रिमर से उसके सारे जले हुए बाल काटती है। बच्चा जोर से रोता है और उसके दोस्त उसे पर जोर से हंसते हैं, जिससे बच्चा मेले में से भाग जाता है और रो रो कर सो जाता है। तब बिल्ली अपने बाल काटती है, उन्हें एक बकेट में इकट्ठा कर उससे एक जैकेट मशीन से बनाती है और बच्चे को गिफ्ट करती है, जिसे देखकर बच्चा बहुत खुश होता है। फिर भी लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया।